Hello Medicos, I am Ankita Lunawat and welcome back to my channel The Learning Medico। आज की वीडियो में हम देखेंगे हार्ट साउंड्स। हमारे पिछले कुछ वीडियोस में हमने कार्डियक साइकिल देखा था, उसे हमने पार्ट्स में देखा था। और जब आपको कार्डियक साइकिल अब पूरी पता चल गई है, समझ में आ गई है, तो आज की वीडियो में हम देखेंगे हार्ट साउंड्स। इस वीडियो को भी मैंने 3 पार्ट्स में डिवाइड किया है। फर्स्ट आज पार्ट 1 में हम सिर्फ इंट्रोडक्शन देंगे हार्ट साउंड्स का क्या है, उसके टाइप्स क्या है, वो क्यों होता है। पार्ट 2 में हम फर्स्ट हार्ट साउंड इन डिटेल देखेंगे। पार्ट 3 में हम पार्ट 2 में फर्स्ट हार्ट साउंड, पार्ट 3 में सेकेंड हार्ट साउंड, और जो पार्ट 4 होगा उसमें थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड, और एक रिविजन लेंगे पूरा हार्ट साउंड्स का। तो फोर्थ पार्ट में ऐसा होगा। इसे पार्ट्स में क्यों डिवाइड किया है, ताकि मैं आपको इजीली समझा सकूं कि कैसे क्या होता है इजी लैंग्वेज में। अगर आपने कार्डियक साइकिल की वीडियो नहीं देखी, पहले वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कार्डियक साइकिल में होता क्या है और क्या होने की वजह से ये हार्ट साउंड्स प्रोड्यूस होते हैं। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे हार्ट साउंड्स। ऑल्सो यू कैन फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम @theLearningMedico। उस पर मेरे कुछ हैंड रिटन नोट्स पोस्टेड है। और अगर आपको और हैंड रिटन नोट्स चाहिए तो आप क्रेयॉन्स ऐप पर जाइए, वहाँ पर मैंने मेरे नोट्स पोस्ट किए हैं। हार्ट साउंड्स के भी किए हैं, कार्डियक साइकिल के भी नोट्स पोस्ट किए हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। ऑल्सो डू यूज़ माई रेफरल कोड वाइल लॉगिंग इन। मेरा रेफरल कोड ज़रूर यूज़ कीजिए। ऑल्सो अगर आपने मेरी बुक पैरासाइटोलॉजी नोट्स नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, आप जाइए अमेज़ॉन पर विजिट कीजिए। वहाँ पर मेरी बुक पैरासाइटोलॉजी नोट्स अवेलेबल है, जिसमें मैंने बहुत ईजी तरीके से पैरासाइट्स को एक्सप्लेन किया है। So let's start with today's video, heart sounds. So heart sounds definition. Heart sounds are the sounds produced by the mechanical activities of the heart during each cardiac cycle. तो heart sounds क्यों जनरेट होते हैं? मैकेनिकल एक्टिविटीज़ की वजह से। कुछ मूवमेंट हो रही है हार्ट में, कुछ आ रहा है, कुछ जा रहा है, ब्लड फ्लो हो रहा है, उसकी वजह से जो मूवमेंट्स होती, जो मैकेनिकल मूवमेंट्स होती है, इसमें एक्साइटेशन प्रोसेस नहीं इन्वॉल्व होगा। जो मैकेनिकली हैपनिंग हो रही, जो मूवमेंट्स हो रही है मैकेनिकली, उसकी वजह से जो भी साउंड जनरेट होता है हार्ट में, उसे वो हार्ट साउंड होता है। अब कौन सी ऐसी एक्टिविटीज़ है, कौन सी ऐसी मैकेनिकल एक्टिविटीज़ है जिसकी वजह से हार्ट साउंड जनरेट होता है? तो पहला है फ्लो ऑफ द ब्लड थ्रू द कार्डियक चेम्बर्स। जब ब्लड फ्लो होता है कार्डियक चेम्बर से, कहाँ? सुपीरियर और इंफीरियर वेना कवा से आता है राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से जाता है राइट वेंट्रिकल में। जब ये ऐसा फ्लो होते रहता है, तब जो साउंड जनरेट होता है वो हार्ट साउंड होता है। तो पहला है फ्लो ऑफ द ब्लड थ्रू द कार्डियक चेम्बर्स, मतलब एट्रिया से वेंट्रिकल्स में, राइट एट्रिया से राइट वेंट्रिकल्स में, लेफ्ट एट्रिया से लेफ्ट वेंट्रिकल में जो प्रोसेस फ्लो होता है उसकी वजह से। देन द कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द कार्डियक मसल्स पूरे हमने कार्डियक साइकिल में देखा था, सिस्टोल डायस्टोल। तो कार्डियक मसल्स हमेशा कॉन्ट्रैक्ट करते रहते हैं, और जब वो कार्डियक मसल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं उसकी वजह से भी हार्ट साउंड जनरेट होता है। और लास्ट है द क्लोजर ऑफ द वैल्व्स ऑफ द हार्ट। कुछ वैल्व्स होते हैं हार्ट में, एट्रियो वेंट्रिकुलर वैल्व्स पकड़ लो, सेमिलुनर वैल्व्स पकड़ लो। जब ये ओपन और क्लोज होती है फ्लो होने के लिए, जैसे जैसे फ्लो होता है कार्डियक साइकिल में, मैंने ये ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया है। क्लोजर ऑफ द वैल्व्स ऑफ द हार्ट। तो क्या 3 पॉइंट है जिसकी वजह से हार्ट साउंड जनरेट होता है? पहला है तो फ्लो ऑफ द ब्लड थ्रू द कार्डियक चेम्बर्स, दूसरा है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द कार्डियक मसल, और तीसरा है द क्लोजर ऑफ द वैल्व्स ऑफ द हार्ट। अब व्हाट आर द टाइप्स ऑफ हार्ट साउंड? तो है फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ। अब ये जो 4 हार्ट साउंड्स है, इसमें से ये जो 2 है, पहले 2 फर्स्ट एंड सेकेंड हार्ट साउंड्स आर लब एंड डब। तो जब हम क्लिनिकली पेशेंट में देखते हैं, अभी बहुत टाइम है उसके लिए, बट जब आप क्लिनिकली आप किसी पेशेंट में देखोगे तो आपको लब और डब 2 ही हार्ट साउंड्स ऑडिबल रहते हैं। जब हम स्टेथोस्कोप यूज़ करते हैं तो 2 ही हार्ट साउंड्स हमें ऑडिबल रहते हैं। और थर्ड और फोर्थ हार्ट साउंड सिर्फ अगर कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन हो उसमें ऑडिबल रहते हैं। जब हम इन्हें डिटेल में देखेंगे तब मैं वो सारे कंडीशंस बता दूंगी। बट फॉर नाउ इम्पॉर्टेंट इज ये जो फर्स्ट और सेकेंड हार्ट साउंड है ये हमें क्लिनिकली सुनाई देते, बस ये 2 हमें क्लिनिकली सुनाई देते, जिसे लब डब कहा जाता है। सो आज आपकी वीडियो में हमने क्या देखा? हार्ट साउंड्स। तो क्या है,
क्यों प्रोड्यूस होते हैं? मैकेनिकल एक्टिविटीज़ ऑफ हार्ट की वजह से। और वो क्या है मैकेनिकल एक्टिविटी में? क्या आ गया? द फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू द कार्डियक चेम्बर्स आ गया। दूसरा है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ द कार्डियक मसल, और तीसरा क्या है? द क्लोजर ऑफ द वाल्व्स ऑफ द हार्ट। ये जो 3 पॉइंट है इसकी वजह से हार्ट साउंड जनरेट होता है। और डिफरेंट टाइप्स देखिए, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड। अब इसकी आने वाली वीडियो में हम एक एक हार्ट साउंड को इन डिटेल पढ़ेंगे। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो जो रहेगी उसमें हम फर्स्ट हार्ट साउंड इन डिटेल देखेंगे। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो। होप यू लर्न द टॉपिक वेरी वेल, और आगे की वीडियोस में और भी अच्छे से समझ में आएगा। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोट्स चेकआउट कीजिए क्रेयॉन्स ऐप। थैंक यू।